ಯಾಚಿಕಾಯಸ್ತದಾಲಯ ಕೃಷ್ಣಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಭಕ್ತಾಯ ತದ್ಭಕ್ತಾಯ ನಮೋ ನಮಃ. ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ಪ್ರಭು ನಿತ್ಯಾನಂದ ಕ್ರಿಯಾದ್ವೈತ ಗದಾಧರ ಶಿವಸಾಯ ಗೌರವಭಕ್ತವೃಂದ ಬಲ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರಿ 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 ರಾಮ ಹರಿ ರಾಮ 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 ಇವಾಗ ಜೋರ್ ಕೇಳುವ ಬಲ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರಿ ಹರಿ ಹರೇ ರಾಮ ಹರಿ ರಾಮ ಬಲ ಶ್ರೀ ಗಿರಿರಾಜ್ ಮಹಾರಾಜ್ ಕೀ ಆನಂದನೀಯ ಬಲ ಶ್ರೀ ಗಿರಿರಾಜ್ ಮಹಾರಾಜ್ ಕೀ ಸರ್ವಪ್ರಥಮ ಮರಿ ಗುರುಪಾದ ಪದ್ಮ ನಿತ್ಯಲೀಲಾ ವಿಷ್ಣುಪಾದ ಅಷ್ಟೋದರ ಸದಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಕ್ತಿ ಶ್ರೀರು ಸಿದ್ಧಾರ್ಥ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜಿಗೆ ಚರಣ ಕಮಲಮಯ ಅನಂತ ಕೋಟಿ ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ದಂಡವತ್ ಪ್ರಣಾಮ ಕರಿತಾಮ. ತತ್ಪಶ್ಚಾತ್ ಮರಿ ಶಿಖ್ಯಾ ಗುರುಪಾದ ಪದ್ಮ ನಿತ್ಯಲೀಲಾ ಪ್ರವಿಷ್ಣ ವಿಷ್ಣುಪಾದ ಅಷ್ಟೋದರ ಸದಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಕ್ತಿ ವೇದಾಂತ ಶ್ರೀಲ ನಾರಾಯಣ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜಿಗೆ ಚರಣ ಸರೋಜನ ಶ್ರದ್ಧಾ ಪುಷ್ಪಾಂಜಲಿ ಅರ್ಪಣೆ ಕರ್ತಾವ. ಉಪಸ್ಥಿತ ತಿರುದಲಿ ಪಾದಗಳ ವೈಷ್ಣವ ವೈಷ್ಣವಿ ಸಭಿಗೊಮ್ಮೆ ಜಥಾಜಿ ಪ್ರಣಾಮ ಕರ್ತ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ. ಆಜ್ ಹಮ್ ಲೋಗ ಕಾ ಬಹುತ್ ಬಹುತ್ ಹಿ ಸೌಭಾಗ್ಯವಾನ್ ಆಜ್ ಹಮ್ ಲೋಗ ಬಡೀ ಸೌಭಾಗ್ಯವಾನ್. ದೇಖೋ ಯದ್ಯಪಿ ಈ ಅನ್ನಪೂರ್ಣ ಮಹೋತ್ಸವ ಕೇವಲ ಭಾರತ ನಹೀ ಸಂಪೂರ್ಣ ಪೃಥ್ವಿ ಮೇ ಆಜ್ ಮನಾ ಹೈ. ಐಸೆ ಕೋಯಿ ರಾಷ್ಟ್ರ ನಹೀ ಅಮೇರಿಕಾ ಚೈನಾ ಆಸ್ಟ್ರೇಲಿಯಾ ರಷ್ಯಾ ಸಬ್ ಜಗಹ ಮೇ ಆಜ್ ಸಬ್ಕೆ ಸಬ್ ಅನ್ನಪೂರ್ಣ ಮನಾ ರಹೇ. ಭಾರತ ಮೇ ಭೀ ಆಜ್ ಅನ್ನಪೂರ್ಣ ಬನ್ತಾ ಹುವಾ ಹೋಗಾ ಲೇಕಿನ್ ಆಜ್ ಹಮೇ ಜೋ ಸೌಭಾಗ್ಯ ಪ್ರಾಪ್ತ ಹುವಾ ಹೈ ಯೇ ಸೌಭಾಗ್ಯ ಔರ್ ಕಿಸೀ ಕೋ ಭೀ ಪ್ರಾಪ್ತ ನಹೀ ಹೋತಾ ಕ್ಯೋಂಕಿ ಆಜ್ ಹಮ್ ಲೋಗ ಸ್ವಯಂ ಗಿರಿರಾಜ್ ಕೀ ತಲೇಟಿ ಹೈ. ಕೇವಲ ಗಿರಿರಾಜ್ ತಲೇಟಿ ನಹೀ ಯೇ ಸ್ಥಾನ ಆಪ್ಕೋ ಪತಾ ಹೋಗಾ ಯಹೀ ಪರ್ ಹಮಾರೆ ಗುರುಜೀ ಯಹೀ ಪರ್ ಸಾಮ್ನೆ ಏಕ ದೋ ಮಂಜಿಲ್ ಮಕಾನ್ ಥಾ ಜಿಸ್ಮೇ ಗುರುದೇವ್ ಯಹೀ ಪರ್ ಬೈಠ ಕರ್ಕೆ ರೋಜ್ ರೋಜ್ ದೋ ದೋ ಲಾಖ ಹರಿನಾ ರೋಜ್ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಗ್ರಂಥ ಕೆ ಅಧ್ಯಯ ಕಿಸಿ ತರಹ ಸೆ ಥೋಡಿ ಸಿ ಮಾಧುರಿ ಲೇ ಕರ್ಕೆ ಭಜನ ಕರ್ಕೆ ಯಹೀ ಪರ್ ಹೀ ಗುರುದೇವ್ ನೇ ಕಠೋರ ಸಾಧನ ಭಜನ ಕಿಯಾ ಆ ಜಿನ್ಕಿ ಕೃಪಾ ನಹೀ ಗುರುದೇವ್ ಗಿರಿರಾಜ್ ಜಿ ಕಿ ಕೃಪಾ ಸೆ ಕೇವಲ ಭಾರತ ನಹೀ ಸಂಪೂರ್ಣ ಪೃಥ್ವಿ ಮೇ ಉನ್ಹೊನೆ ಶ್ರೀ ಗಿರಿರಾಜ್ ಕೀ ಮಹಿಮಾ ತೋ ಯಹಾಂ ಏಕ ಮಹಿನಾ ಥೇ ಇಸ್ಲಿಯೆ ಸಂಪೂರ್ಣ ಪೃಥ್ವಿ ಮೇ ಗುರುದೇವ್ ಯೆ ಮಹಾಪ್ರಭು ಕಾ ಬಾಣೀ ಉನ್ಹೊನೆ ಐಸೆ ಪ್ರಚಾರ ಕಿಯಾ ಜಿನ್ಕಿ ಸೌರಭ ಮೇ ಜಿನ್ಕಿ ಸುಗಂಧಿ ಮೇ ಕೇವಲ ಭಾರತ ಕೆ ಲೋಗ ನಹೀ ಯಹಾಂ ಪರ್ ಸಂಪೂರ್ಣ ವಿಶ್ವ ಕೆ ಲೋಗ ಯಹೀಂ ಪರ್ ಆ ಕರ್ಕೆ ಬೈಠ ಕರ್ಕೆ ಹಮ್ ಗಿರಿರಾಜ್ ಗೋವರ್ಧನ ಕೀ ಜೋ ಕಥಾ ಔರ್ ವೈಷ್ಣವ ಕಾ ಆನಂದ ಮೇ ಹಮ್ ಲೋಗ ನೇ ಜೋ ಗಿರಿರಾಜ್ ಕೀ ಪೂಜಾ ಕೀ ಸಮಜ ಪೃಥ್ವಿ ಮೇ ಸಬ್ಸೆ ಜ್ಯಾದಾ ಅಗರ್ ಕೋಯಿ ಸೌಭಾಗ್ಯಶಾಲಿ ಹೈ ಕೌನ್ ಹೈ ಹಮ್ ಲೋಗ ಸಬ್ಕೆ ಜ್ಯಾದಾ ಸೌಭಾಗ್ಯಶಾಲಿ ಹಮ್ ಲೋಗ ಹೈ. ಇಸ್ಲಿಯೆ ಹಮ್ ಲೋಗ ಬಡೇ ಭಾಗ್ಯವಾನ್ ಹೈ ಬಡೇ ಭಾಗ್ಯವಾನ್ ಹಮ್ ಲೋಗ ಹೈ. ಇಸ್ಲಿಯೆ ಆಜ್ ಜದ್ಯಪಿ ಸಬ್ ಜಗಾ ಮೇ ಬಹುತ್ ತರಹ ಕಾ ಪ್ರಿಪೇರೇಷನ್ ಬನಾತೆ ಹೋಂಗೆ ಬಹುತ್ ಸಾರಿ ಲೇಕಿನ್ ಆಜ್ ಹಮ್ ಲೋಗ ನೇ ಶ್ರೀ ತೀರಥ ಮಹಾರಾಜ್ ಮಧ ಮಹಾರಾಜ್ ಸಿದ್ಧಾರ್ಥ ಮಹಾರಾಜ್ ಧನ ಮಹಾರಾಜ್ ನರಸಿಂಹ ಮಹಾರಾಜ್ ರಾಮಚಂದ್ರ ಮಹಾರಾಜ್ ಕಮಲ ಮಹಾರಾಜ್ ಹಮ್ ಲೋಗೋ ನೇ ಜಿತನೆ ಯಹಾಂ ಪರ್ ಐಟಮ್ ಬನಾಯೆ ಮುಜೆ ಲಗ್ತಾ ಹೈ ಪೃಥ್ವಿ ಮೇ ಕಹೀಂ ಭೀ ಇತನೆ ಐಟಮ್ ಇತನೆ ಪ್ರಿಪೇರೇಷನ್ ಕಹೀಂ ಭೀ ನಹೀಂ ಬನಾ ಹೋಗಾ ಕಹೀಂ ಭೀ ನಹೀಂ ಬನಾ ಹೋಗಾ. ಜಬ್ ಭಕ್ತ ಲೋಗೋ ಜಾ ರಹೇ ಥೇ ಮೇ ಭೀ ಪಿಛೆ ಪಿಛೆ ಮಹಾರಾಜ್ ಪಿಛೆ ಪಿಛೆ ಥಾ ಸಾರಾ ದುನಿಯಾ ಬೋಲ್ ರಹೀ ಥೀ ಬೋಲೆ ಬಾಬಾ ರೇ ಹಮಾರೇ ಪ್ರೊಸೆಸರ್ ದೇಖ ಕರ್ಕೆ ನಾ ಪ್ರಭು ಜೀ ಬೋಲೇ ಖತಮ್ ನಹೀಂ ಹೋಗಾ ಬೋಲ್ ರಹೇ ಥೇ ಕೋಈ ಖತಮ್ ನಹೀಂ ಹೋ ರಹಾ ಹೈ ಇಸ್ಲಿಯೆ ವೋ ಕಹತೆ ಕ್ಯಾ ಕರ್ನೆ ಜಾ ರಹೇ ಹೋ ಹಮ್ ಭೋಗ ಲಗಾನೆ ಕಿತ್ನಾ ಭೋಗ 56 ಭೋಗ ಹಾಂ ಲೇಕಿನ್ ಯಾ 560 ಕಮ್ ಸೇ ಕಮ್ ನಹೀಂ ತೋ 560 ಹೈ
इसलिए मैं मेरे को बोल रहे थे भैया बाबा वो कुछ स्कूटर लोग खड़े थे ना वो खत्म नहीं हो रहा है मतलब और कितना दूर है मेरे को बोले बाबा और कितने दूर है और बाकी है ना क्योंकि वो स्कूटर नहीं जा नहीं पा रहा इसलिए हम लोग सब जो बड़े भाग्यवान हैं जो कि वैष्णवी आत्मगत्य में हम लोग श्री गिरिराज गोवर्धन के हम लोग में पूजा है इसलिए श्रीमद् भागवत में यदि राधा रानी स्वयं कहती हैं बलहंता यत्र अबला हरिदास वर्ज्य जत राम कृष्ण चरण स्पर्शम प्रबोधम यदि पेड़ी गीत में ये श्रीमद् राधा रानी ये श्लोक को उच्चारण करते हुए कह रहे हंता है मतलब एक आश्चर्य होकर के और एक प्रार्थना करते हुए राधा रानी स्वयं ये श्लोक कहती है क्या कहती है बोले जगत में अगर कोई सौभाग्यवान है कौन है बोले ये मेघ सबसे सौभाग्यवान बोले क्यों बोले देखो देखो तो सही कृष्ण जब गैया चराने के लिए जाते हैं ये मेघ जैसे कृष्ण का रंग इनके रंग बराबर है मानो अपना मित्र मन बन करके जैसे फुहारा में जैसे पानी झरती है फुहारा में कैसे मानो कृष्ण को फुहारा रूप में उनको उनको बारिश बरसा रही छत्री रूप में छत्र धारण किया हुआ है जगत में अगर कोई सौभाग्यवान कभी वृंदावन के सब सब चिड़िया है ये चिड़िया नहीं कृष्ण बंसी ध्वनि सुनकर सब सब मुनि बने रहे जगत में अगर कोई सौभाग्यवान कभी गैया है क्योंकि कृष्ण बंसी ध्वनि सुनकर के जब घास खाती हैं मुंह में घास घास बैस रह जाती हैं बछड़े जब दूध पीते हैं वो वहीं पर दूध बिना स्तब्धिमुत हो जाते हैं दोनों धार से दूध चुचुआने लगी जाती हैं इसलिए राधा रानी कहती हैं अगर जगत में कोई सौभाग्यवान ये गैया कहते कहते राधा रानी कहती हैं बोले भैया हमारा ये सौभाग्य कैसे प्राप्त होगा ये जैसे कृष्ण सेवा कर रहे हैं हमारी सौभाग्य कैसे प्राप्त होगा तब ये श्लोक कहते हैं हंताय अति अबला हरिदास वर्ज्य क्योंकि जो गिरिराज गोवर्धन ये कौन है बोले हरिदास वर्ज्य है कहते पहला हरिदास श्री युधिष्ठिर महाराज उसको बाद में श्री उद्धव जी और हरिदास में सबसे बड़े हरिदास कौन है बोले श्री गिरिराज महाराज क्योंकि ये सबसे बड़े हरिदास है इसलिए कहते महत कृपा बिना कौन कर्म भक्ति नाए कृष्ण भक्ति दूरे रहो संसार न आए काए बोले जब तक किसी महान व्यक्ति की कृपा नहीं हो भले ही जीवन में तुम जो कुछ कर लो जिसको श्री भरत महाराज कहते हैं रघु कड़े न तपस्या न जाति न इज्जया न निर्वाप न गृहत बाप नैव संदसा नैव जलाग्नि बिना महत पदो रजो विषकम भले ही जीवन में जो कुछ कर लो सेवा पूजा गृह त्याग वेद पाठ भले ही जीवन में जो कुछ कर लो लेकिन जब तक तो किसी महान संतों के चरण में हम अभिषिक्त नहीं होते हैं जो कुछ करने पर भी कुछ होने वाले नहीं जिसको प्रह्लाद महाराज भी कहते हैं नैसां वति स्थावर गुरु क्रमाग्री प्रह्लाद महाराज कहते हैं स्पिशर्त जदर्थ अनर्थ अपगमम जदर्थ निष्किंचनानां न प्रणीत जावत जब तो कोई निष्किंचन संतों के शरण में हम शरणागत नहीं होते भले जो कुछ कर लो भैया कुछ होने वाले नहीं जिसको राय रामानंद कहते हैं कृष्ण रस भाविता मति क्रियता कुत्ता पिजति लभ्यते तत्र लौल्यमूल्य वैकलम कोटि सुकृति अपि न लभ्यते कर्ण सुकृतियों के द्वारा जो वस्तु प्राप्त नहीं कर सकते हो वो वस्तु केवल कृष्ण रस भाविता मति संतों की कृपा से ही हो सकती है इसलिए यहाँ पर राधा रानी कहती है अगर अगर हमारी इच्छा कभी पूरी हो सकती है किसको कृपा से बोलिए हरिदास वैद्य हरिदास भी ये सर्वश्रेष्ठ श्री गिरिराज गोवर्धन है इनकी कृपा से ही जीवन में हमें सब कुछ कृष्ण सेवा की प्राप्त हो सकती है इसलिए कहते चलो हम श्री मानस की गंगा में नहाएंगे मानस हर हरिदेव को दर्शन करेंगे और हरिदेव का दर्शन करते हुए हम लोग से कृष्ण सेवा करेंगे कृष्ण दर्शन करेंगे इसलिए कहते गिरिराज कितने महिमा जल पाद स्पर्श कहते कि गिरिराज गोवर्धन की इतने महिमा कृष्ण का चरण स्पर्श होते ही उसमें जो घास है बोले घास नहीं कृष्ण का चरण स्पर्श से रोगे खड़े होते हैं बोले उसमें जो झरना बोले झरना नहीं कहते कृष्ण का चरण स्पर्श से जिनकी आंखों से आंसू की झड़ी बह रही है
और ये कृष्ण सेवा कैसे करती है कि जैसे पंचामृत को द्वारा हम सबके सबसे कृष्ण को अभिषेक करते हैं, वैसे गिरिराज युवक हमें पंचामृत उपलब्ध है। कहते सुंदर सुंदर मधुमक्खी की छता भी यहीं पर है, हैं वहीं पर कन्या भी, जिससे ये शक्कर भी प्राप्त होता है, चीनी भी प्राप्त होती है, कई आप दूध देने पर उससे दूध दही और उसमें मलाई से जिसमें घी बचती है। मानिए पंचामृत द्वारा ये कृष्ण की सेवा गिरिराज गोवर्धन करते हैं। और जैसे कोई व्यक्ति आने पर हम क्या करते हैं, उनके चरण में पाद्य, उनके चरण में पुष्पांजलि आचमनीय देते हैं, उसी तरह श्री गिरिराज गोवर्धन भी कृष्ण सेवा के लिए क्या करते हैं, सुंदर सुंदर कुंज बनाते हैं, सुंदर सुंदर गुफाएं बनाते हैं, सुंदर सुंदर रत्न वेदी बनाते हैं, जहाँ पर श्याम सुंदर बैठ करके राधा रानी कृष्ण की प्रमद मदन लीला कंदरे कंदरे कंदरा कंदरा में प्रमद मदन लीला वो श्रृंगार रस को कृष्ण सेवा रूप में कृष्ण की श्रृंगार रस को पुष्टि करता है। इसलिए कहती गिरिराज ये पत्थर रूप में क्यों है, इसका गुरुदेव दो कारण कहते थे। पहला नंबर है कृष्ण का चरण स्पर्श होते ही वो प्रेम में, जैसे श्वेत कंप अश्रु पुलक वैवर्त ये प्रेम का अष्ट सात्विकी भाव प्रकट है, उसी तरह कृष्ण का चरण स्पर्श से मानो ये स्तंभ रूप में ये पत्थर बने हुए हैं। दूसरा कारण गुरुदेव कहते थे जब प्रबल मदन लीला कंदर कंदर थे, जब उन्होंने श्रृंगार रस की वो लीला करते हैं, फिर गिरिराज गोवर्धन पुरुष होकर कैसे वो सेवा कैसे वो दर्शन कैसे कर सकते, इसीलिए वो जड़ता प्राप्त हो गए। वो पत्थर जैसे हम पात्र रूप में जब स्नान करते हैं, जैसे चाहते हैं वैसे स्नान कर लेते, क्यों हमें पता है ये पत्थर है, ये टाइल ये सब सीमेंट है, इसलिए जैसे इच्छा वैसे ही हम स्नान कर लेते हैं। इसलिए मानो श्री गिरिराज गोवर्धन कृष्ण सेवा के लिए उन्होंने ये पत्थर रूप में, हाँ ये पत्थर रूप में श्री गिरिराज गोवर्धन ये पत्थर रूप को उन्होंने धारण किया है श्री गिरिराज गोवर्धन। और गुरुदेव और एक बात कहा करते थे जिसको सिद्धार्थ महाराज बोल रहे थे, वृंदावन में एक बहुत बड़े विद्वान है जिसको नामी विद्वान है, एक दिन माधव प्रिय प्रभु कहीं वहां पर गए थे, इनके गुरु आए, उन्होंने ये बताया कि गिरिराज गोवर्धन ये सख्यरस है अभी, लेकिन हमारे गुरुदेव तो श्रृंगार रस में स्थापन करते हैं। इतने में उन्होंने आकर के गुरु जी को बोले, बोले गुरु जी हम वहाँ कथा सुनने के लिए गए थे, लेकिन आप तो कहते हो गिरिराज गोवर्धन श्रृंगार रस के, लेकिन वो कह रहे थे सख्य रस के। गुरुदेव बहुत अच्छी बात होता है, बोले देखो उनको जो उड़ान है ना वही करके उनको उड़ान है, लेकिन हमारी जो उड़ान है, उड़ान समझ रहे ना, हमारी जो अधिकार है वो श्रृंगार रस तक हमारी उड़ान है, ये श्रृंगार रस तक है। क्योंकि उसमें तीन तरह का हरिदास बताया, एक तो युधिष्ठिर महाराज कहते इनका अंदर में जो रस है कहते दास्य रस है, इनका अंदर में सख्य रस और वात्सल्य की थोड़ी सी मात्रा इनका अंदर में, कहते श्री उद्धव जी कहते इनके अंदर में, कहते इनके अंदर में सख्य वात्सल्य और मधुर रस की इनके अंदर में थोड़ी सी है। क्योंकि इन्होंने जब ब्रज में आए और इन्होंने आ करके उन्होंने गोपियों की चरण की बंदर और राधा जी की चरण की धूल को उन्होंने प्रार्थना की, कौन ये उद्धव, इसलिए भक्त भी इनको अंतिम छोर बताया गया, प्रेमातुर भक्त है इनको ऊपर में और कोई भक्त है नहीं। लेकिन जब श्री उद्धव जी इन्होंने ब्रज गोपियों की राधा जी के प्रेम को उन्होंने दर्शन किया, लेकिन उन्होंने इनके मन में श्रृंगार रस की भावना उद्दीपन हुआ, नहीं जगत में अगर किसका जीवन धारण करना है, किसकी जीवन धारण करना, बोले ये ब्रज गोपियों की जीवन धारण करना, बोले क्यों, बोले कृष्ण के प्रति इनका जो दिव्य रूढ़ भाव है, रूढ़ भाव है, इसलिए उद्धव जी इनके अंदर में श्रृंगार रस की भावना उत्पत्ति हुई। अरे भैया, बोले भैया मिल कैसे मिल सकती है, कैसे मिलेगा, बोले हाँ जब तक श्री गिरिराज गोवर्धन की कृपा नहीं होगा ये नहीं मिल सकता है। इसलिए उद्धव जी कहाँ पर उन्होंने आश्रय लिए, कल हम लोग जाएंगे उद्धव कुंड में, उद्धव कुंड में उन्होंने खास बन करके तीन गुल्म बन करके वो रस को प्राप्त करने के लिए यहाँ कहीं पर तपस्या कर रहे हैं। नारद जी जब उन्होंने शंकर जी से उन्होंने अष्टकालीय लीला पूछ ली, जब उन्होंने अष्टकालीय लीला में श्रृंगार रस के लिए महिमा समझे, इन्होंने देखा भैया ये चीज कैसे पूरी होगी, बोले जब तक गिरिराज की कृपा नहीं होगी पूरी नहीं होगी। इसलिए नारद जी भी नारद कुंड में बैठी करके गिरिराज की आश्रय लेते हुए
भजन किया। सनातन गोस्वामी कहा लवम मजे, ये रोज गिरिराज की परिक्रमा, रघुनाथ दास गोस्वामी रति मजे, ये क्या कहते हैं, निज निकट निवास देही गोवर्धन पुन्ना का। इसलिए जितने मंजरी सखियां है ना, ये सबके सब श्री गिरिराज गोवर्धन के आश्रय लिए और इन्हीं की कृपा से ही वो श्रृंगार रस को प्रवेश हो सकता है। इसलिए हम लोग बड़े सौभाग्य बात जो गुरु वैष्णव के आनुगत्य में और गुरु जी की भजन स्थान पर बैठ करके हम जो यहाँ हरि कथा सुन रहे हैं, ये कम भाग्यवान नहीं, ये बड़ी भाग्य की विषय है। इसलिए हम श्री गुरु जी की चरण में, सारे वैष्णव की चरण में, गिरिराज की चरण में हम प्रार्थना करते हैं, गिरिराज गोवर्धन आप कृपा करके हमारे अभिष्ट को आप ही प्रदान कर सकते हो। बोले श्री गिरिराज महाराज की, बोले श्री गिरिराज गोवर्धन की, हिताई गौर ब्रह्मानंद हरि। हम लोग सामने खाली कर